2019 में जब मैं कानपुर सेंट्रल रेलवे स्टेशन पर आया था, तो मेरी पत्नी ने ट्रैक देखा और उनको बड़ा आश्चर्य हुआ, क्योंकि ट्रैक पर हम पहले देखते थे कि गंदगी हुआ करती थी, लेकिन 2019 में जब वो आई थी यहाँ पर, हम कुंभ जा रहे थे उस समय, अर्ध कुंभ में, तो ये सफाई देख उनको बड़ा आश्चर्य हुआ था। और वो मोमेंटम जो चला था वो आज भी विद्यमान है। तो देखिए, इस समय भी ट्रैक बिल्कुल स्वच्छ है।